हाँ मिलने नहीं आता तू? हाँ मेरे बच्चे, ये मेरे बच्चा, इतना सोना बच्चा, इतना सोना बच्चा। हाँ लोगों की हर सोसाइटी से मैनू फोन आते हैं, हर सोसाइटी का एक क्लेश है भी इतने डॉग्स नहीं रहने चाहिए, कितने जाए कितने जाए आप बेचारा बेजुबान, जो कि एक डोमेस्टिक एनीमल है, जंगलों तो नहीं रह सकता है, ये तो साढ़े घर के नाल देने है ना। वो पुराने जमाने से साढ़े घर की बेबे साढ़े सब तो पहले एक गा गऊ की रोटी तो एक रात कुत्ते की रोटी निकलती सी, सर के घर के बाहर एक रोटी पई होंगी सी, अज रोटियां बनती एक गर्म एक खाली तो बाद पूछा जाता भी रोटी बनाई है तेरे लिए होर खानी कि नहीं खानी। सानू अद्धा घंटा पानी इन्ना ज्यादा प्यास लगी ना मिले असं खाने पै जाते, भुख लगी असं दूजे दिन बंदे टुट के पै जाते हैं। क्यों? क्योंकि सानू भुख प्यास सानू बर्दाश्त नहीं होंदी, आ बेचारा बेजुबान कह के नहीं मंग सकता, कह के डॉक्टर कोल नहीं जा सकता। सानू एक टाइम तुहाडे घर दे ही रोटी ना देण तुसीं तां उहनूं टुट के पै जांदे हो, आ तां बेचारा बेजुबान घर कद तों भुखा हैगा। बहुत गोरख धंधा चलिया होया जी, ये शरेआम एक चैनल के राही थोड़े राही मैं दसना चाहती, बहुत गोरख धंधा एन जी ओ के राही लोग चला रहे हैं। मैं दावे दे नाल कह सकती हाँ 80% जी एन जी ओज है वो सिर्फ पैसे बनाने लिए बैठी हैं। बंदा बंदे के केस उलझा रहा है कि तुम जानवरों लिए केस लड़ रहे हो, फिर दिक्कत भी बहुत आदि होगी। दिक्कत बहुत आदि ने सर, वो इदा एक निकम्मा जहा मुहला जी गली सी भी जो मैं, क्योंकि मेरी आदत सी खाना देने की अपने उस, तो मैं जिम्मे रोटी देने लगी तो पूरा पड़ोस ही मेरा दुश्मन जहा बन गया जी। उन्होंने मेरे तो सारा ने घेर के मेरे तक इदा का डॉग बाइट का इदा फॉल्स केस कराया, जिद मैं लगता हिंदुस्तान का एक पहला अपना यह जहाँ केस है जिदे ते किसी ने डॉग बाइट के केस से 6 महीने की सज़ा मैं हुई हुई है। ਅਸੀਂ ਝੱਟ ਉਹ ਟੀਕਾ ਲਵਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ, ਕਿਤੇ ਬੰਦਾ ਹੀ ਨਾ ਹਲਕ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨੇ ਕੁੱਤੇ ਵਿਚਾਲੇ ਸਾਰਾ ਦਾ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ। ਇਹ ਸਾਡੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਨਫ਼ਰਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ, ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਨਫ਼ਰਤ ਨੂੰ ਪਹਿਚਾਨ ਪਾ ਰਿਹਾ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਕਰੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਇਹਦੇ ਲਈ ਕੋਈ ਘਿਰਣਾ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਕੈਚ ਕਰ ਪਾ ਰਿਹਾ, ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ 'ਚ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਦੇ ਲਈ ਪਿਆਰ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਇਹਨੂੰ ਉਹ ਵੀ ਕੈਚ ਕਰ ਪਾ ਰਿਹਾ। ਜੇ ਕੋਈ ਇੱਕ ਡੋਗ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਲਟਾ ਪਲਟ ਕੇ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੱਢ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਸ ਟਾਈਮ ਫਿਰ ਸਮਾਜ ਉਹ ਸਾਰਾ ਅਖਬਾਰ ਸਾਰਾ ਮੀਡੀਆ ਡਿਜੀਟਲ ਮੀਡੀਆ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਸਭ ਕੁਝ ਇਕੱਠਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਜੀ, ਕੁੱਤਿਆਂ ਦਾ ਆਤੰਕ, ਫਲਾਣਾ ਦਾ ਆਤੰਕ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਆਤੰਕ ਕਰਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਗੈਂਗਸ ਬਣਾਉਂਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਦੇ। ਮੈਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਵੱਢ ਸਕਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਡੋਗ, ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਜਾਂਦੇ ਸਾਡੇ ਐਡੇ ਵੱਡੇ ਭਾਰੀ ਭਾਰੀ ਕੁੱਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਦਿਲ ਦਹਿਲ ਜੇ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਹੱਥ ਪੈ ਇੱਥੇ ਚੜ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਵੇ ਦੇਖ ਕੇ ਵੀ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਡਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ। ਇੱਕ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋਇਆ, ਇੱਕ ਮੈਡਮ ਉੱਥੇ ਆਪਣੇ ਸਿੰਗਰ ਹੈਗੀ ਰੁਪਿੰਦਰ ਹਾਂਡਾ, ਉਹ ਇੱਕ ਡੋਗ ਨੂੰ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋਇਆ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇੱਕ ਫਲੈਟ ਦੇ ਬਾਹਰ, ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸੀਗੇ, ਪੂਰਾ ਦਿਨ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਘੁੰਮੀ ਫਿਰੀ ਹਾਂ, ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਆਪਾਂ ਉਹਦਾ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ। ਇੱਥੇ ਕੁੱਤਾ ਪਿਆ ਜੀ, ਲੈ ਕੇ ਜਾਓ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ, ਜਦ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਨਹੀਂ ਲੈਵਾਂਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸਫਰਿੰਗ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਹੈ ਜੀ, ਜਿੰਨੀ ਦਿਖ ਰਹੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਸਫਰਿੰਗ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਪਲੀਜ਼ ਨਾ ਮਾਰਿਆ ਕਰਨ, ਲੋਕ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਜੀ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ, ਜੰਗਲ ਪਾਣੀ ਕਰਤਾ ਉਹਦੇ ਲਈ ਐਡਾ ਪੜੋਸ 'ਚ ਲੜ ਪੈਂਦੇ ਨੇ, ਪੁਲਿਸ ਕੇਸ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਵਰਗਿਆਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ, ਹੈ ਨਾ। ਡੰਡਾ ਵੀ ਮਾਰੇ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਤੋਂ 6 ਮਹੀਨੇ ਕੈਦ ਚਾਹੀਦੀ ਅਤੇ 50,000 ਰੁਪਏ ਜੁਰਮਾਨਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਅਤੇ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਬਾਈਕਆਊਟ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸਮਾਜ ਵੱਲੋਂ। ਇਹ ਇਕੱਲੀ ਮੇਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਰ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਇੱਕ ਸਮਾਜ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਸ਼ਿਕਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਵੀ ਬੱਚੇ ਉਹ, ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਹੀ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨੂੰ ਕਹਿ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ, ਕੁੱਤਾ ਹੈ ਵਾਂਸ ਦੂਰ ਹੋ ਕੇ ਜਾਇਓ, ਉਹਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਸਿੱਖਿਆ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਮਾਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਡਾਂਗ ਲੈ ਕੇ ਸਿਰ ਪਾੜਤਾ, ਮਤਲਬ ਸਿਰ 'ਤੇ ਇੰਨੀ ਚੋਟ ਮਾਰੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਤੀਜੇ ਦਿਨ ਚੌਥੇ ਦਿਨ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਐਡਮਿਟ ਰਿਹਾ, ਉਹਦੀ ਡੈਥ ਹੋ ਗਈ, ਇਹਦਾ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਕਰਾਇਆ, ਸਭ ਕੁਛ ਹੋ ਗਿਆ, FIR ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਅੱਜ ਤੱਕ ਉਹਦਾ ਚਾਰਜਸ਼ੀਟ ਜਿਹੜੀ ਕਿ 90 ਡੇਜ਼ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚਾਰਜਸ਼ੀਟ ਸਬਮਿਟ ਕਰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਅੱਜ 2.5 ਸਾਲ ਤੱਕ ਉਹਦੀ ਚਾਰਜਸ਼ੀਟ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਗਈ। ਨਯਾ ਗਾਂਵ 'ਚ ਸੁੱਤੇ ਹੋਏ ਡੋਗ ਨੂੰ ਬੁਰੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪੱਥਰਾਂ ਤੋਂ ਇੰਨਾ ਬੁਰੀ ਤਰੀਕੇ ਤੋਂ ਮਾਰਿਆ, ਵੀਡੀਓ ਵਾਇਰਲ ਹੋਈ, ਮੈਂ FIR ਕਰਾਈ, ਅੱਜ ਤੱਕ ਉਹਦਾ ਚਲਾਨ ਪੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ।
ਅਸਿਕਾਲ ਮੈਂ ਸੁਖੀ ਮੰਗਾਣੀਆ ਤੁਸੀਂ ਜੁੜੇ ਹੋ ਸਰਲੇਖ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਇੱਕ ਵੱਖਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਟੋਰੀ ਵੱਖਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਕਹਾਣੀ ਵੱਖਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਉਹ ਹਕੀਕਤ ਜਿੱਤੋਂ ਮਨੁੱਖ ਭਜਦਾ ਅਸੀਂ ਦੇਖੇ ਹੋਣਗੇ ਕਿ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਗੰਦੇ ਦਿਮਾਗ ਦੀ ਕਾਢ ਨੇ ਬਿਰਧ ਆਸ਼ਰਮ ਪੈਦਾ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਨੇ ਆਪਣੇ ਅਪੰਗ ਆਪਣੇ ਅਪਾਜ ਘਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਰਿਸ਼ਤੇ ਨਾਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਛੱਡਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਪਰ ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਭਾਲ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਅਪੰਗ ਜਿਹੜੇ ਅਪਾਜ ਜਿਹੜੀ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਬਣੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਛੱਡ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਅਨਾਥ ਆਸ਼ਰਮ ਅਸੀਂ ਦੇਖੇ ਹੋਣਗੇ ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਮਨੁੱਖੀ ਵਰਤਾਰਾ ਹੈ ਪਰ ਜਿੱਥੇ ਮਨੁੱਖ ਨੇ ਅਜਿਹੀਆਂ ਹਰਕਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਉੱਥੇ ਮਨੁੱਖ ਨੇ ਕੁਦਰਤ ਦਾ ਹੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਘਾਣ ਕੀਤਾ ਅਸੀਂ ਪਸ਼ੂ ਪੰਛੀ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਆਵਾਰਾ ਕੁੱਤੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਉਦਾਹਰਨ ਸਾਡੇ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਬਸੰਤ ਰੁੱਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਪਤੰਗਬਾਜ਼ੀ ਦੇ ਲਈ ਅੱਜ ਤੱਕ ਚਾਈਨਾ ਡੋਰ ਦੀ ਜਿਹੜਾ ਮਾੜਾ ਵਰਤਾਰਾ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਸਕੇ ਮੋਹਾਲੀ ਦੇ ਇੰਡਸਟਰੀਅਲ ਏਰੀਏ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ ਜਿੱਥੇ ਉਦਯੋਗ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਇੰਡਸਟਰੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਕਾਰਖਾਨੇ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਇੱਕ ਪੈਸੇ ਦੀ ਅੰਨੀ ਦੌੜ ਹੈ ਪਰ ਇਸ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਏਰੀਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਉਹ ਰੱਬ ਦੇ ਜੀਵ ਸੰਸਥਾ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮਨੁੱਖਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਹਰਕਤਾਂ ਮਨੁੱਖਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਘਾਣ ਉਹ ਕੁੱਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਆਵਾਰਾ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਗੱਡੀ ਦੀ ਫੇਟ ਮਾਰ ਕੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਡਾਂਗਾ ਬਣਾ ਕੇ ਪਸ਼ੂ ਪੰਛੀ ਇੱਥੇ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਗਧੇ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਗਾਵਾਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਢੱਠੇ ਕਬੂਤਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਤੇ ਮਨੁੱਖ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੋਚਦਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਵੀ ਦਰਦ ਹੁੰਦਾ ਹੋਵੇਗਾ ਅਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਨਾ ਕਿ ਮਾਂ ਕੋਲ ਮਮਤਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮਾਂ ਕੋਲ ਮੁਹੱਬਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਹਰ ਕੋਈ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦਾ ਪਰ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਇੱਕ ਉਸ ਮਹਾਨ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਬਾਪੂ ਜੀ ਨੇ ਜੋ ਰੱਬ ਦੇ ਜੀਵ ਸੰਸਥਾ ਚਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੂਰੀ ਟੀਮ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਮੁਲਾਕਾਤ ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਲੱਗੇਗੀ ਤੁਸੀਂ ਭਾਵੁਕ ਹੋਵੋਗੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਬਹੁਤ ਭਾਵੁਕ ਹੋਏ ਹਾਂ ਸੋਚ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇੱਕ ਇਹ ਵੀ ਦੁਨੀਆ ਹੈ ਮੈਡਮ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਤੇ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਰੀ ਟੀਮ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹੀ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੂੰਗਾ ਕਿ ਮੀਨਾਕਸ਼ੀ ਮੈਡਮ ਹੈ ਕੌਣ ਹੈ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਰੇ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਸਿੰਪਲ ਜੀ ਪਰਿਵਾਰ ਤੋਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਹਰਿਆਣੇ ਤੋਂ ਹੈਗੀ ਹਾਂ ਪਰ ਆਪਾਂ 20 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਸਾਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਆਏ ਹੋਏ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਆਪਣਾ ਇੱਥੇ ਜਿੰਨਾ ਹਰ ਇੱਕ ਮੱਧਮ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਜਿਵੇਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਸ ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਉਹ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਕੁਛ 5-7 ਜਿਹੜੇ ਬੇਜ਼ੁਬਾਨ ਜਿਹੜੇ ਬੇਸਹਾਰਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆਪਾਂ ਆਵਾਰਾ ਤਾਂ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਵਾਰਾ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇਹ ਬੇਸਹਾਰਾ ਜਾਨਵਰ ਨੂੰ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਖਾਣਾ ਖਿਲਾਉਂਦੀ ਸੀਗੀ 8-10 ਡੋਗਸ ਮੇਰੇ ਆਪਣੇ ਵਰਕ ਲਿਸਟ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਸੀ ਉਹਦੇ ਬਾਹਰ ਸੀਗੇ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਮੈਂ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੀਨਾਕਸ਼ੀ ਦਾ ਪਰਿਵਾਰ ਬਹੁਤ ਅੱਜ ਦੀ ਇਸ ਭੱਜ ਦੌੜ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਦੀ ਇਸ ਪੈਸੇ ਦੀ ਦੌੜ ਵਿੱਚ ਇੰਨੀ ਹੋਈ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਪਰਿਵਾਰ 'ਚੋਂ ਟਾਈਮ ਕੱਢ ਮਨੁੱਖ ਲਈ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਕੱਢ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਕੁੱਤਿਆਂ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਗਾਵਾਂ ਢੱਠਿਆਂ ਲਈ ਕਬੂਤਰਾਂ ਲਈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੱਟਾਂ ਫੇਟਾਂ ਵੱਜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇਗੀਆਂ ਉਹ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਦੱਸੋ ਸਰ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਘਰ 'ਚ ਮੇਰੇ 2 ਬੱਚੇ ਹੈਗੇ ਆ ਜੀ ਹਸਬੈਂਡ ਹੈਗੇ ਆ ਆਪਾਂ ਚਾਰਾ ਜੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਫੈਮਿਲੀ ਆਪਾਂ ਪਿੱਛੋਂ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਵੀ ਹਾਂ ਹਰ ਬੰਦਾ ਪੈਸੇ ਪਿੱਛੇ ਭੱਜ ਰਿਹਾ ਭੱਜਦਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਰੱਜੇ ਪੁੱਜੇ ਲੋਕ ਵੀ ਹੈਗੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਪੈਸੇ ਪਿੱਛੇ ਭੱਜ ਰਹੇ ਨੇ ਅੱਜ ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਇੰਨਾ ਕੁ ਬੈਂਕ ਬੈਲੈਂਸ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਲੋਕ ਫਿਰ ਵੀ ਇੱਕ ਪੈਸੇ ਦੀ ਦੌੜ ਜਿਹੜੀ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ ਇਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਵੀ ਕਿਹੜੀ ਦੌੜ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਭੱਜ ਰਹੇ ਨੇ ਪਰ ਇੱਕ ਰੱਜ ਮੈਂ ਕਹਿ ਸਕਦੀ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਚੰਗੇ ਪਿੱਛੋਂ ਚੰਗੇ ਪਰਿਵਾਰ ਤੋਂ ਹੈਗੀ ਹਾਂ ਅਤੇ ਇੱਕ ਰੱਜ ਜਿਹੜਾ ਪੈਸੇ ਵੱਲੋਂ ਹੈ ਰੱਜ ਉਹ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿ ਲੈਣ ਆਪਾਂ ਪੁਸ਼ਤੈਨੀ ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਹਾਂ ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਭੱਜਣ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਕਦੇ ਨਾ ਪਹਿਲੇ ਸ਼ੌਂਕ ਰਿਹਾ ਸੀ ਹਾਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਰੂਰਤਾਂ ਲਈ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣਾ ਡੇਲੀ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਖਰਚੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਸਾਡੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਆਪਾਂ ਮਿਹਨਤ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਹਲੇ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸੇ ਉਸੀ ਦੇ ਚੱਲਦੇ ਇੱਕ ਮੇਰਾ ਪਸ਼ੂ ਪ੍ਰੇਮ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਡੋਗਸ ਮੈਂ ਕਦੇ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਹੀ ਆਪਾਂ ਘਰ ਰੱਖਦੇ ਆਏ ਹਾਂ ਪਰ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਪਿਆਰ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਡੋਮੈਸਟਿਕ ਐਨੀਮਲ ਹੈਗਾ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਬਿੱਲੀ ਵੀ ਰੱਖੀ ਇਹ ਵੀ ਰੱਖੀ ਡੋਮੈਸਟਿਕ ਐਨੀਮਲਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਵੱਖਰਾ ਜਿਹਾ ਪਿਆਰ ਰਿਹਾ ਉਸੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਚੱਲਦੇ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਸੀਗਾ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਯੋਗਦਾਨ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ 'ਚ ਆਰਥਿਕ ਉਸ 'ਚ ਦਿੰਦੀ ਸੀਗੀ ਮੇਰਾ ਜੋ ਵੀ ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਬਿਜ਼ਨਸ ਸੀਗਾ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਿ
ਲੋਕਡਾਊਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਤੋਂ 5 ਤੋਂ 7 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਇੱਕ ਮੈਂ ਕੰਮ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਦਿੰਦੀ ਸੀਗੀ। ਅਤੇ ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਲੋਕਡਾਊਨ ਆਇਆ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਉੱਥੇ ਮੇਰੇ ਡੋਗ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਆਪਾਂ ਖਾਣਾ ਲੈਣ ਕੇ ਜਾਣ ਲਈ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਸਾਨੂੰ ਰੋਕਿਆ ਗਿਆ। ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਉਹ ਸਾਰੀ ਹਰਡਲਸ ਕਰਕੇ ਬਾਹਰ ਜਦੋਂ ਨਿਕਲੇ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਜੀ ਸਾਰਾ ਪੂਰਾ ਜਹਾਨ ਹੀ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਬੈਠੇ ਹੈ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਬਹਿ ਗਏ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਭੁੱਖੇ ਵੀ ਪੈਸੇ ਵੀ ਸੀਗੇ ਭੁੱਖੇ ਵੀ ਸੀਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਨਸਾਨ ਆਪਣੇ ਲਈ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਵੀ ਲੋਕਡਾਊਨ ਕਿੰਨੀ ਦੂਰ ਚੱਲੂਗਾ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਦ ਤੱਕ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਰਾਸ਼ਨ ਦਾ ਅਰੇਂਜਮੈਂਟ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸਟੋਕ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀਗਾ ਹੈ ਨਾ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹਾਲਤ ਦੇਖੀ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜੀ 150 ਤੋਂ 200 ਡੋਗਸ ਨੂੰ, ਇਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਮਿਹਰ ਲਾ ਲਓ ਕਿ ਉਹ ਦਿਨ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ। ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਲੋਕਡਾਊਨ ਕਿਸੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਬੁਰਾ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਸਮਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਲਾ ਲਓ ਕਿ ਜੀ ਮੇਰੇ ਲਈ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਤਰੀਕੇ ਦੀ ਨਿਮਤ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਬਖਸ਼ੀ। ਇੱਕ ਹੁਕਮ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਲਾਤਾ ਵੀ ਜਦੋਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਇੰਨਾ ਡੋਗਸ ਇੰਨਾ ਜਾਨਵਰ ਭੁੱਖਾ ਹੈਗਾ, ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਰਲ ਕੇ ਖਾਣਾ ਬਣਾਉਣਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਵਰਤਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ। 2-2.5 ਵਜੇ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਬਣਾਉਂਦੇ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਵਰਤਾਉਂਦੇ ਸੀਗੇ। ਉਸੇ ਦੌਰਾਨ ਕੁਛ ਐਨੀਮਲਸ ਜਿਹੜੇ ਟੁੱਟੇ ਭੱਜੇ ਐਨੀਮਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਗੱਡੀ ਤੇਜ਼ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਗੱਡੀ ਉਹ ਮਾਰ ਗਈ ਤਾਂ ਉਸ ਦੌਰਾਨ ਜੋ ਮਿਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਲਿਆ ਕੇ ਠੀਕ ਕਰਦੀ ਰਹੀ ਬਈ ਪੱਟੀ ਕਰਤੀ ਹੈ ਜਿੰਨੇ ਕੁ ਮੇਰੇ ਬਸ 'ਚ ਸੀਗੇ। ਪਰ ਉਸ ਟਾਈਮ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਅੰਦਾਜ਼ ਇਹ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਬਈ ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਜੋ ਫੈਸਿਲਿਟੀਜ਼ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀਆਂ, ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਨੇ ਆਪਣੇ ਲਈ ਐਡੇ ਐਡੇ ਹੋਸਪਿਟਲਸ ਖੋਲ੍ਹ ਲਏ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਮਾਨਸਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਬੜੇ ਵਿਕਸਿਤ ਹੁੰਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਹਰ ਤੌਰ 'ਤੇ ਆਪਾਂ ਵਿਕਸਿਤ ਹੁੰਦੇ, ਆਰਥਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਵਿਕਸਿਤ ਹੁੰਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਪਰ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਸਮਾਜਿਕ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਉਹ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਪਿੱਛੇ ਹਟ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਚਲੋ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਮੈਂ ਕੁਝ ਬਹੁਤ ਉੱਪਰ ਤੋਂ ਕੁਛ ਹੈਗੀ ਹਾਂ, ਪਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਮਿਹਰ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਲੱਗੀ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹ ਸੋਸ਼ਲ ਰਿਸਪੋਂਸੀਬਿਲਟੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਰਿਸਪੋਂਸੀਬਿਲਟੀ ਸਮਝਿਆ। ਔਰ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਇਹ ਲੱਗੀ ਕਿ ਜੀ ਕੋਈ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਇੱਕ ਕਿਸੇ ਦੀ ਲੱਤ ਟੁੱਟ ਗਈ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨੂੰ ਰਖਵਾਉਣ ਲਈ ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਮੋਹਾਲੀ ਦੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕੋਲ ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ ਵੀ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਤੇ ਜਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਜਾਂ ਐਡਮਿਟ ਕਰਾ ਦਾਂ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨੂੰ ਇਲਾਜ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕੇ। ਸੋ ਬਸ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਆਵਸ਼ਕਤਾ ਅਵਿਸ਼ਕਾਰ ਕੀ ਜਨਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਸੋ ਉੱਤੇ ਉਸ ਟਾਈਮ ਨੈਸੈਸਿਟੀ ਸਾਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਈ ਅਤੇ ਇੱਕ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਲਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਹੋਰ ਭੈਣ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇਹ ਪਲੋਟ ਹੈਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਲੋਟ ਲਈ ਔਫਰ ਕੀਤਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਅਤੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਲਕਸ਼ਮਣ ਜੀ ਉਸ ਟਾਈਮ ਉਸੇ ਦੌਰਾਨ ਸੰਪਰਕ 'ਚ ਆਇਆ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਇਹ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਵੀ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, 20 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਇਹ ਮਿਹਨਤ ਉਸੇ ਦਿਨ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਸੀਗੀ ਤਾਂ 20 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ। ਸੋ ਇੱਕ 3 ਜਣਿਆਂ ਨੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਜੁੱਟ ਬਣ ਕੇ ਇਹ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਲਿੱਤਾ ਅਤੇ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਇਸ ਮੁਕਾਮ 'ਤੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ। ਜਿਹੜੇ ਭਿਆਨਕ ਸਮੇਂ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਕਰੋਨਾ ਦੇ ਸਮੇਂ ਦੀ, ਉਦੋਂ ਤਾਂ ਹਾਲਾਤ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਮਨੁੱਖ ਨੇ ਮਨੁੱਖ ਤੋਂ ਨਾਤਾ ਤੋੜ ਲਿਆ ਸੀ, ਆਪਣੇ ਘਰ ਹਸਪਤਾਲ 'ਚੋਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਸੰਸਕਾਰ ਤੱਕ ਬੇਸ਼ੱਕ ਡਾਕਟਰਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਸੀਗਾ, ਪਰ ਕੁਝ ਮਨੁੱਖ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵੀ ਚਿਹਰੇ ਘਨਾਉਣੇ ਚਿਹਰੇ ਆਏ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਹੀ ਧੀਆਂ ਪੁੱਤਾਂ ਆਪਣਾ ਦੂਰ ਹੋਏ ਸੀ। ਇੱਕ ਕੜਵੀ ਸੱਚਾਈ ਆਪਾਂ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਕਰੋਨਾ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਇੱਦਾਂ ਕੜਵਾ ਸੱਚ ਸਾਨੂੰ ਦਿਖਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਾਇਦ ਦੇਖਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਸਾਨੂੰ, ਉਹ ਸੱਚ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਦਾ ਇੱਕ ਉਹ ਰੂਪ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਕਿ ਆਪਣੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਬਾਪ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਸ਼ਮਸ਼ਾਨ 'ਚ ਪਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਮੁੱਖ ਅਗਨੀ ਨਹੀਂ ਦੇਣ ਜਾ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਹੈ ਨਾ, ਦੇਣ ਨਹੀਂ ਜਾ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ ਜਾਂ ਜੋ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਉਹ ਰਹੀ ਇੱਕ ਘਿਨੌਣਾ ਚਿਹਰਾ ਸਾਡਾ ਸਮਾਜ ਦਾ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ। ਮੈਮ ਸਮਾਜ ਦੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਵੀ ਜਾਤੀ ਵਿਤਕਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਅੱਜ ਵੀ ਰੰਗ ਰੂਪ ਧਰਮ ਨਸਲ ਦੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਸਾਡੇ ਕੱਟੜਤਾ ਜਿਹੜੀ ਗੰਦੀ ਕੱਟੜਤਾ ਪਈ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਮਨੁੱਖ ਨਾਲ ਸਮਝਦੇ ਹੋਏ ਕਿਸੇ ਧਰਮ ਨਾਲ ਜੋੜ ਕੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਸੇ ਰੰਗ ਰੂਪ ਰਸਮ ਨਾਲ ਦੇਖ ਕੇ ਜੋੜਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਸੇ ਖੇਤਰ ਨਾਲ ਜੋੜ ਕੇ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਉਸ ਮਨੁੱਖ ਦਾ ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਉੱਪਰ ਉੱਠ ਕੇ ਕੁੱਤਿਆਂ ਵੱਲ ਐਡਾ ਝੁਕਾ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਜਿਹਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਜਾਂ ਤਾਂ ਪਿਛੋਕੜ ਜਾਂ ਕਿਵੇਂ ਇਹ ਘਟਨਾ ਸੌਖੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆਈ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਘਟਨਾ ਵਾਪਰੀ ਹੋਊਗੀ ਘਟਨਾ ਹੈ ਜੀ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਵਾਪਰੀ ਜੀ ਘਟਨਾ, ਮੈਂ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਐਗਜ਼ਰੇਟ ਕਰੀਏ ਜਾਂ ਕੁਛ ਘਟਨਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀਏ, ਘਟਨਾ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਪਰ ਕੋਈ ਇੱਕ ਦਬਿਆ ਹੋਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਕੀੜਾ ਕਹਿ ਸਕਦੇ, ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਬਸ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਚੜ੍ਹਨਾ ਹੁੰਦਾ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਚੜ੍ਹਦਾ। ਇਹ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸੀਗਾ 10 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਚੜ੍ਹ ਜਾਂਦਾ ਜਾਂ ਕੁਝ, ਜਦੋਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਉਹਦੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਬਿਨਾਂ ਪੱਤਾ ਨਹੀਂ ਹਿਲਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਈ ਹੈ ਵੀ ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਮੇਰਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ। ਹਾਂ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੋਈ ਕਰਮ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਜ਼ਰੂਰ ਕੀਤਾ ਹੋਣਾ ਜਿਹੜੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਸੇਵਾ ਲਾਈ ਹੈ, ਔਰ ਬਹੁਤ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਸੇਵਾ ਲਾਈ ਹੈ। ਮੈਮ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਅਜਿਹੇ ਹਾਲਾਤ ਵੀ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਬਿਮਾਰੀ ਲੱਗਦੀ, ਅਸੀਂ ਕਰੋਨਾ ਲੈ ਲਈਏ, ਟੀਬੀ ਲੈ ਲਈਏ ਜਾਂ ਹੋਰ ਅਜਿਹੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਨੇਗੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੋਕ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਤੋਂ ਹੀ ਡਰਦੇ, ਜਿਹੜੇ ਪਰਿਵਾਰਕ ਮੈਂਬਰ ਬਿਮਾਰ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਤੋਂ ਡਰਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਕੁੱਤਿਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਕਦੇ ਡਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਜਿਹਨ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਆਪਾਂ ਕੁੱਤਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੀਏ ਨਾ ਜੀ, ਮਤਲਬ ਕੁੱਤੇ ਕਿ ਕਿਸੇ ਵੀ ਜਾਨਵਰ ਦੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ,
जे परमात्मा ने देखो जी सानू सिर्फ एक जी हैगा पूरे कायनात च जिन्हों जबान दिती है वो सानू दिती है ना ते कुछ ना कुछ सोच के दिती होनी ते बाकी सारे जिहड़ा जानवर जिहड़ा एनिमल हैगा या जो भी पशु केड़ा भी मर्जी पशु हो वह बेजुबान रख्या गया सो वह परमात्मा जिन्हें उन्हें जिहड़ी कायनात बनाई है जिन्हें पत्थर के थले रखे हुए एक कीड़े का भी जे हिला किया है ना खाने का तो उन्हें सानू एक हिला करके ही भेजा भी बाकियों मैं इस चीज़ लिए लाचार करता हाँ पर मैं थोनू वो सेवा लिए भेजदा एक कल्ली मेरी नहीं है सर ये सारी जिम्मेवारी एक समाज की जिम्मेवारी बनती है अज जिथे सारे कुत्तियां नू गली गली हर गली का मैं क्रुएलिटी पर भी काम कर रही हूँ जिते कोई मारदा है किसी ने कुछ करता है तो मैं वो लिए जाती हूँ ये संस्था आप रजिस्टर भी ताही कराई क्योंकि जो असं पुलिस दे रहे कि किसी जाते किसी के घर गए भी तू तुम डॉग न मारिया या किसी ने मारिया तो वह कोई केस कराना तो सूँ पूछा जाता सी तू किसी कौन हो क्यों आए हो है ना सो उसकी उस जवाब ले सू संस्था रजिस्टर कराना पाया अदरवाइज असं ये चुप करके एक सेवा करनी शुरू की सी लोग अज एन जी ओ के नाते बहुत गोरखधंधा चलिया होया जी ये शरेआम एक चैनल के राही थोड़े राही मैं दसना चाहती बहुत गोरखधंधा एन जी ओ के राही लोग चला रहे हैं मैं दावे दे नाल कह सकती हाँ 80% जी एन जी ओज हैगी सिर्फ पैसे बनाने लिए बैठी हैं एन जी ओज बनाई गई सी जी एक नॉन गौरमेंट ऑर्गनाइजेशन एक गौरमेंट ऑर्गनाइजेशन हैगी है वो एक नॉन गौरमेंट है पर एक सरकार दे बराबर खड़ के एक संस्था चलती है कुछ इदा दी पाबंदियाँ कर लो या कुछ इदा दी लिमिटेशन कर लो जिदे करके अपना सरकार प्रशासन साडा कुछ काम नहीं कर पाता उन्होंने एन जी ओज कर दियां ने पर एन जी ओज अगर जी एन जी ओज सारिया बनी जाती है सारी रजिस्ट्रेशन होंदिया ने जिन्नी भी एन जी ओ अज के हिसाब न मैं लगता 33 लाख के अराउंड एन जी ओज रजिस्टर्ड हैगी है उन्होंने अगर 10% या 20% भी लोग जो इमानदारी जो काम कर रहे हैं उ जे परसेंटेज 60 to 80% हो जाए तो यह जरा समाज बहुत अगे पहुँच जाए क्यों वह समाज कल जानवर नहीं एन जी ओज एन जी ओज ह्यूमनस भी है पर साडा समाज कित्थे पिछे जा रहा है कित्थे आ बेजुबान पिछे जा रहा है सिर्फ एन जी ओज की उसके करके भी हाँ जोड़े एन जी ओज बनते हैं वो काम करते नहीं है तो रही गल सानू एन जी ओ जो रजिस्टर कराई वो बाद लोग बहुत कुछ चीज़ों का सामना करना पड़ता है जी मैं शुरू किया चलो आप जी देखो जी सिर्फ परमात्मा ने जी सानू भेजा है एक नियमत नाल भेजा है जबान दिती है सोहनी भी बोल सकते हैं माड़ी भी बोल सकते हैं जे सानू परमात्मा ने कुछ भेजा है तो कुछ सोच समझ के भेजा होना जो मैनू लगता है जे उन्हें भेजा है कि भैया तू कुछ करके आई सिर्फ ये नहीं करना होंगे जी आप अपनी रोजी कमा ली तो खा ली तो अपने नाल दे बच्चे पाल लिया या कुछ कर लिया एक जिम्मेवारी नाल कुछ होंदा है वह जिम्मेवारी मैं लिती मैं आप सेवा शुरू की फिर उन्होंने रजिस्टर कराया कर लिया हालांकि हम असी मैं ये नहीं कह सकती कि मैं बहुत अच्छी आर्थिक उस है कि हाँ आप बहुत खर्च कर सकते हैं पर जो परमात्मा ने लाया तो आप दिलों बहुत अमीर है लोग जब सानू समस्याएं जितों आने लगियां ने एन जी ओज खोल लिया तो लोगों मैनू नहीं पता की कंसैप्शन हैगी है लोगों की मिसकनसैप्शन ला लो या कंसैप्शन ला लो भी लोग कहें जे थोड़ी तो एन जी ओ है ना मतलब वो सानू एक नौकर समझने की वो कर लगे हैं मतलब रात नहीं उन्होंने नहीं देखना तुम किसी लेडी को फोन कर रहे हो वह घर बार भी होंगे है या कुछ भी एक वो लिमिटेशन भी होंगी है बाहर आके मैं तो लक्ष्मण जी असी गड्डिया जी भी साड़ी एम्बूलेंस तो आप हूँ पाइया ने वो तो पहले अपनी अपन जी गड्डिया जो चलते जोड़ा डॉग जिन्हें भी फोन किया उत्थे भज जाना फटाफट चक लिया इतने ट्रीटमेंट इन्होंने ट्रीटमेंट करी जाना मैं रोटियां बना के इन्हें बरताई जानी तो फिर ताले बंद करके चले जाना सवेरे फिर आना करी जाना जी उस काम भी सफर किया काम जद तक होंगे एक मिडिल क्लास जो काम होंगे एक मीडियोकर उसकी गल करिए तो जद तक असं अपनी रोजी तो जाते हैं और साइकिल की गल है जी जब तक पैडल मारते हैं वो चलती रहती है जो आप रुक दें वो रुक जाती है जो थोड़ा झुकाव इस एक पैशन सगा लाइफ का है ना और जो थोड़े पैशन में एक प्रमाण मिलना शुरू होया मतलब झुकाव सारा ही इधर हो गया हर गाए उन्हें दवाई नहीं मिली होनी या उन्होंने खाना नहीं मिले होना 24 घंटे ध्यान इधर हो गया थोड़ा काम रुल जाता है तो मैंने एक सच्ची दसीए मैंने 1% भी उस चीज़ का कोई दुख नहीं है कि भी हाँ मेरा काम बिल्कुल ही घट गया कोई बात नहीं परमात्मा मेरी किसी चीज़ की फिर भी घाट नहीं रखता वो मेरे सारे खर्चे साढ़े सारे पूरे होंगे ने पर जे आप लोगों की गल करिए समाज की गल करिए कि जे भी जे एन जी ओ किसी ने खोली है या कोई सेवा करने की कोशिश करता है तो वो कहता जी ए सारा भार आ लै तू चक रात चाहे 2 बजे भी फोन आते कल भी रात आए हुए मतलब हर रोज़ तुहानू फोन करके बोलिया जाऊगा कि जी इत्थे कुत्ता पिया है जी लैके जाओ जिम्मेवारी जब तक असं सारे इकट्ठे होकर एक जिम्मेवारी नहीं लेवेंगे क्योंकि ये सफरिंग इन्हों की बहुत वड्डी है जी
जिन्नी दिख रही है नहीं है, ये बहुत वड्डी सफरिंग है। जब तक एक समाज नाल इकट्ठा होकर जुड़ के जब तक ये काम नहीं करूँगा इन्हों की सफरिंग नहीं कटनी। सो यही मेरी तो बेनती सारे नाल है कि भी अपनी अपनी जिम्मेवार अपनी समझन, जेडे इन्हों मारते हैं वो प्लीज़ ना मारया कर। लोग घर के बार जो छोटे छोटे बच्चे होंगे घर के बार जंगल पानी करता वो लिए एडा पड़ोस से लड़ पैंते हैं, पुलिस केस हो जाते हैं, फिर साढ़े वर्गियां बुलाया जाता है वो करके, है ना। सो बहुत वड्डी सफरिंग है, बहुत वड्डा समा हैगा। इस चीज़ गल करिए तो आप मैं लगता कई दिन लग जाएंगे इस चीज़ों गल करते हुए। सो बेनती सारे लोगों को यही है कि भी इन्हों ना मारया करो, एनीमल एक परमात्मा की ही देन हैगी, इन्होंने सामभ के रखो। यही साढ़े इन्हों सानू तो रब दिखता है, तुम भी जे देख के रखोगे तो शायद तुम्हें भी दिखेगा। इस सरकार वालों तुम मोहाली के संस्था चलाई हुई है, कोई सरकार वालों अजि जगह ज हस्पताल ज डॉक्टरी सहूलत मिलदियां ने तुहानू? सर सरकार वालों सहूलतियाँ नहीं सी पहला भी, ता ही सानू ये इनिशिएटिव लेना पाया। हो सकता सरकार नू प्रशासन तक मेरी गल पहुँचे तो बुरा भी लग जाए उन्होंने, या उन्होंने कोई अपनी कह सकते हैं कोई लिमिटेशन होंगी होनी नहीं हो पाया, पर सरकार वालों कोई मैनू नहीं पता सरकार एन जी ओज़ में क्या देंदी है या नहीं देंदी है, सानू आज तक कोई हेल्प सरकार वालों तो नहीं है जी। हाँ हालांकि सरकार के कोई ना कोई काम ही असी जरूर एम सी दे वालों फोन आ जाते भी डॉग्स ले आओ उतों ले आओ, पर अदरवाइज सानू सरकार वालों कुछ नहीं कोई हेल्प नहीं है जी। जिहड़े मुंडे काम करते हैं इत्थे ये फिर इन्हें तनखाह जारी करते हैं? तनखाते हैं जी, सारे तनखाते हैं पहला। मैं जिवें तुहानू दस्सिया कि पहला लक्ष्मण जी तो मैं ही आपां करदे सी, फिर आपां एक मुंडा रख्या, साढ़े कोल 10-12 डॉग्स हो गए। सानू तो लगदा सीगा भी आपां काम करके चले जांदे ते पिछे कल्ला रहिंदा होणा, तो उह आपां एक बच्चा रख्या उह सांभदा सीगा, क्योंकि जिवें जिवें लोगों नू पता लगता गया बई हाँ इत्थे मोहाली च एक शैल्टर खुल्लिया होया, लोगों ने डॉग्स लियाने शुरू किए। और उसके बाद मुड़ के दिन की घट्टो घट नहीं तो 4 या 5 की रोज़ की एडमिशन है, और इदा की एडमिशन हैगी है भी जिन्हों कोई नहीं उठता ना जी, जिन्हों कोई भी नहीं आंदा उन्होंने कहता भी उत्थे मीनाक्षी तो उत्थे लै जाओ, उन्हें तो आप ही करी लेना। क्यों मैं मेरे वालों किसी चीज़ में कोई ना नहीं हैगी। असी हुण 10-11 दिन बाद इतों शिफ्ट करना है, क्योंकि जिन्होंने दे प्लॉट सीगा वो बिक गया है या मतलब इतने कुछ होर प्रोजेक्ट बनना है, सो आप कितने होर शिफ्ट करना, तो सानू पता नहीं सीगा असी कित्थे जाना है। तो आप सोचा सीगा कि 10-15 दिन लई आप एडमिशन बंद कर देने, पर साढ़े तो ना नहीं होंगी हुण ही तुहाडे सामने जिहड़े हुण भी अज तो 5वां डॉग है जिहड़े है हुण एडमिट होया इस टाइम। सो जी है फिर जगह का अरेंजमेंट हो गया जा, इस संस्था अज कड़िया चीज़ा ने जिन्हों की लोड़ है भी बाकी सू चीज़ा करनी पैन, क्योंकि ये चीज़ा जे 2-3 साल इन्ना कुछ बढ़ चुका है तो इन्हें तो कम ने अगे बदना ही बदना है जी, जिदे करके सू मैं तुम दसन लगी सी भी एक कड़ी चीज़ा ने जिन्हें घर सू अज रड़क रही है भी आ चीज़ा सू पूरी कर बहुत रड़कता है जी, सू जगह बहुत रड़क रही है। असी कोशिश की हुई है शामला शायद सू कि जगह मिल जाए, कोशिश भी की हुई है, और बहुत लोग हैं जो ब्लैसिंग्स भी दें, जिन्हें लोग गाला करते हैं तो ब्लैसिंग्स भी बहुत मिलती हैं, तो बहुत बड़े अफसर भी जिहड़े जिन्हें गल पहुँचती है भी हाँ असं चंगी तरीके काम कर रहे हैं, तो वो भी कोशिश कर रहे हैं कि सानू जगह कितने कितने लैके दी जाए। तुसी केसां दी गल करी है, बंदा बंदे दे केसां दे उलझा रहिंदा है, तो तुसी जानवरां लई केस लड़ रहे हो, फिर दिक्कतां भी बहुत आउंदियां होणगियां? दिक्कतां बहुत आउंदियां ने सर, मैं तुहानू क्या ही दसां, जिथे मैं रहिंदी सीगी मैं पहले आपां किराए ते रहिंदे सीगे मोहाली, तो बड़े चंगा जहा है 10 फेस उत्थे रेंट ते सीगे, ओह इक एड्डी कनैस जी गली सीगी जी जिथे डॉग्स नू प्यार ही नहीं किया जाता। कई कई गलियां इदा दी हुंदी कि सारा पूरा मोहल्ला ही बड़ा प्यार करता हुंदा, किसी ने रोटी पाती किसी ने दुध पाता, वह इदा निकम्मा जिहा मोहल्ला सीगा जी गली सीगी भी जिहड़ा मैं क्योंकि मेरी आदत सीगी खाणा देण दी अपने उस, तो मैं जिवें रोटी देण लगी तो पूरा पड़ोस ही मेरा दुश्मन जिहा बन गया सीगा जी। उन्होंने मेरे तो सारा ने घेर के मेरे ते इक इदा दा डॉग बाइट दा इदा फॉल्स केस कराया, जिदे च मैनू मैं लगता हिंदुस्तान का एक पहला अपना यह जहा केस है जिदे ते किसी ने डॉग बाइट के केस से 6 महीने की सज़ा मैनू हुई हुई है। मैनू सरकार ने निचली अपने निचली अदालत तो 6 महीने की कैद प्लस जुर्माना सिर्फ किस की सज़ा दी गई कि मैं अपने कुत्तियां नू खाना खवा दें, जिस मैंने फसाया गया भी वो डॉग नू सानू वड्या जिहदा च कोई सबूत नहीं सीगा कुछ नहीं गा, आउटराइटली एक डिसीजन दे दिता जाता है भी हाँ ये कन्विक्ट किया जाता है मीनाक्षी नू। फिर उस हौसले टुटे नहीं, उस एक जिद जी नहीं आ जाती, एक बच्चे च एक जिद जी आ जाती है भी हाँ नहीं मैंने इस गल की यह सज़ा मिली तो फिर मैं ये थोड़ा मैं चंकी तरह करके दिखाई हाँ भी किमें करीदा होंगे। सो ये एक जवाब भी तुम जो कह रहे थे एक जवाब भी उस गल ला लो कि भी हाँ मेरा जवाब है इस गल भी जे मैं खाना खवाने का मैं 1-6 महीने की सज़ा होंगी है तो मैं हूँ एडे वे उपराले अंजाम दे रही हूँ, तो हूँ दसो मैं कि सज़ा मेरे लिए बनती है। अच्छा कोई स्पैशल जानवर पर फोकस कर रहे हो या
किसी भी जानवर भी आ जाए सर। देखो जी साढ़े को वड्डा है क्योंकि आप एक ये मेकशिफ्ट जहाँ प्रोग्राम है तुम देखा होना असी टिन्ना लाई हुई है ना जुगाड़ जे करके अपना सारा एक सिस्टम क्योंकि आप छोटे जे रूम तो शुरू किया फिर जिम्मे बढ़ता चला गया असी होर थोड़ा जहा बधाया होर बधाया कर करके करीब करीब सवा एक डेढ़ एकड़ जमीन हैगी जिन्होंने आप किया हो सो कोई प्लैनिंग नहीं हैगी जे कि जावे एक प्रॉपर होस्पिटल के हिसाब न आप प्लैन करा सू इंफ्रास्ट्रक्चर की जरूरत होगी उस टाइम सूँ लोगों की भी जरूरत होगी जोड़े लोग साढ़े नाल इन्हों डॉग्स में छड़न आने जुड़ रहे हैं आप कोशिश करा उदा के लोग या होर लोग जोड़े है सूँ उदा भी सपोर्ट करन ताकि आप इस उपराले बहुत उपर तक लैके जाए। मेरी एक सोच हैगी है जी कई होंगे कि हाँ मैं आप करके चलीए मेरा है मेरा नहीं अज तुम भी देखे होने मैंने बार बार कह रही नहीं आप कट्ठे शुरू किया मेरी एक ये सोच है जी जिस दिन भी क्योंकि परमात्मा तो कुछ नहीं पता हो जी जिस आप युग च जी रहे ना सानू नहीं पता असी अज हुण आप गल कर रहे हैं शाम तक आप दोबारा कल फोन पर गल कर पाइए कि ना पाइए घर भी पहुँच पाइए ना पहुँच पाइए मैं रहूँ ना रहूँ ये रहन ना रहन क्योंकि किसी ने किसी दिन तो आप साढ़े परमात्मा ने सानू सदना ही है पर जिहड़ा उपराला है ये बंद ना हो एक कुछ अजिहे हत्थां च जावे अजिहे एक सिस्टम बन जावे इहदा जिहड़ा ऑटोमैटिक सिस्टम है एक ऑटो मोड ते ले जाने की कोशिश हैगी इहनूं आपां रहे ना रहे आम बच्चों की सेवा हमेशा चलती रहे एक बस एक सद्या जाए भी हाँ आ सिस्टम हैगा कोई भी इत्थे फोन करे हैल्पलाइन नंबर हो एक मतलब थोड़ी वड्डी जी सोच लैके आपां चले होए हैं कुत्ते दे जदों सट वजदी है साढ़े भी जदों कुत्ता बढ़ लैंदा है तो अं झट वो टीका लगाने की कोशिश करते कि बंदा ही ना हलक जाएगी तो तुम इन्ने कुत्ते बेचारे सारा दिन रहने कहीं दिक्कत नहीं आई है सर दिक्कत ये ना जी मैं थोड़ा बार बार यही दस रही हूँ कि एक बहुत वड्डी उपरली नेमत हैगी है जिहड़े जानवर है ना जिहड़े कुत्ता जिन्हों आप स्पेशल कहीए तो ये साड़ी जे तुसी इहनू नफरत कर रहे हो ना जे थोड़ी नफरत नू पहचान पा रहा है जे तुसी इहनू गुस्सा कर रहे हो थोड़े अंदर कोई इहदे लई कोई घृणा हैगी है उहनू भी कैच कर पा रहा है जे थोड़े को थोड़े दिल च इहदे नाल दे लई प्यार है ना वो इहनू वो भी कैच कर पा रहा है मैनू सानू नहीं वड़ सकता कोई भी डॉग असी बाहर जाने साडे एडे वड्डे भारी भारी कुत्ते जिन्होंने देख के बंदे दे एक बार दिल दहल जे वह साढ़े इतने हाथ पै इतने चढ़ जाते हैं वे देख के भी हाँ सानू कोई डर नहीं लगता उन्होंने तो एक्सीडेंट्स भी होंगे ने एक एक्सीडेंट होया एक मैडम उत्थे अपने सिंगर हैगी रुपिंदर हांडा वो एक डॉग नू एक्सीडेंट होया सी उन्होंने एक फ्लैट के बाहर वो लैके आए थे पूरा दिन मैं उहदे नाल घूमी फिरी हाँ उन्होंने मैं आप ट्रीटमेंट कर रहे थे करते रहे जिवें उहदी लत अगलियां दोनों टुटी हुई सीगी उहदा आपां बंद के प्लास्टर जिहा बंद के उहनूं थले रखण लई चक्कण लगे तो उहनूं लग्या कि मैं वह डिगण लग्या मैं उहनूं इदां फड़न लगी तो उहने मैनूं इदां पिछे करके मेरा आ पूरा अंगूठा लै गया सीगा जी अज तां हुण इह आ गया वापस अदरवाइज इह पूरा पर मैनूं अज भी इस 'च दर्द है इहनूं साल होण नूं आ गया इस 'च भी दर्द हैगा पर मैनूं इस चीज़ का कोई गम नहीं हैगा भी हाँ मैनूं इस लगी ਇਹ ਅੱਜ ਵੀ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ ਰਹੇ ਵੀ ਇਹ ਗੁਰਦਕਸ਼ਣਾ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਸੋ ਅੱਜ ਇੱਕ ਵੱਢ ਵੀ ਲੈਂਦਾ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਇਲਾਜ ਹੈਗੇ ਇਹ 'ਚ ਕੋਈ ਐਡੀ ਉਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਪਰ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਵੱਢਦੇ ਤੁਸੀਂ ਰੁਪਿੰਦਰ ਹਾਂਡਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕਲਾਕਾਰ ਹੋਰ ਵੱਡੇ ਸਟਾਰ ਕਲਾਕਾਰ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰ ਲੈਣੀ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਹੱਲ ਕਰ ਦਿਓ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸਰ ਦੇਖੋ ਇਹ ਕਿਸੇ ਦੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰੇ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਇਹ ਜਦ ਤੱਕ ਕਰਤਾਰ ਚੀਮਾ ਬਾਈ ਆਏ ਸੀਗੇ ਲਾਡੀ ਕਨਗੜ ਆਉਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਦ ਵੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਲੱਗਦਾ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਆਉਂਦੇ ਪਿੱਛੇ ਡੀ ਜੇ ਫਲੋ ਆ ਕੇ ਗਏ ਨੇ ਸੋ ਆਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪਰ ਉਹ ਇੱਕ ਜੁੜਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਜਦ ਤੱਕ ਪਰਮਾਤਮਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਨਹੀਂ ਲਾਉਣਾ ਜਦ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਫਿਰ ਇਸ ਥੋੜ੍ਹੇ ਮੋਟੇ ਖਰਚੇ ਦਾ ਅਰੇਂਜਮੈਂਟ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਨਾਲ ਹੈਗੇ ਆ ਸੀਗੇ ਆਪਾਂ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਜਦੋਂ ਕਰਾਈ ਬੂਟਰ ਨਾਲ ਸੀਗੇ ਖਰਚੇ ਪੈਂਦੇ ਜਿੱਦਾਂ ਹੋ ਰਹੇ ਜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪਲੋਟ ਹੈਗੇ ਆ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ਲੀ ਕੁਛ ਉਹ ਹੈਲਪ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕੁਛ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਕਰਾ ਕੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਹਾਲਾਂਕਿ ਆਪਾਂ ਡੋਨੇਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਉਹ ਹਲੇ ਸਾਨੂੰ ਬਾਹਰੋਂ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਕਿਆ ਹੋ ਗਿਆ ਮਹੀਨੇ ਦਾ 5,000 ਜਾਂ 4,000 ਬਸ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕ ਨਹੀਂ ਰਹੇ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਕਰਾਊਡ ਫੰਡਿੰਗ ਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਲੋਡ ਪਊਗੀ ਜ਼ਰੂਰ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਜਦੋਂ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੋਪਰ ਸ਼ੈਲਟਰ ਬਣ ਜੂਗਾ ਆਪਾਂ ਵੈਬਸਾਈਟ ਵੀ ਲਾਂਚ ਕਰਾਂਗੇ ਸਭ ਕੁਛ ਕਰਾਂਗੇ ਇੱਕ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਵੀ ਬਣਾਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਫੰਡਸ ਇਕੱਠੇ ਕਰੀ ਜਾ ਸਕੇ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਹੈਲਪ ਜਿੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਪਾਂ ਕਰ ਸਕੀਏ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪਣਾ ਸੰਪਰਕ ਨੰਬਰ NGO ਦਾ ਖਾਤਾ ਨੰਬਰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਬਿਲਕੁਲ ਦੇਣਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਦੇਣ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਦੇਣਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਤਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਹੈਲਪ ਜੇ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੇ ਆਪਾਂ ATG 12 ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਸਰਟੀਫਾਈਡ ਹੈਗੇ ਆ ਕਿਸੇ ਨੇ ਟੈਕਸ ਐਗਜ਼ੈਂਪਸ਼ਨ ਲਈ ਵੀ ਜੇ ਡੋਨੇਸ਼ਨ ਕਰਨੀ ਆ ਸੋ ਉਹਦੇ ਲਈ ਵੀ ਉਹ ਐਲੀਜੀਬਲ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਸਰ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਜੀ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਲਕਸ਼ਮਣ ਸਿੰਘ ਹੈ ਜੀ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਆਮ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਕੀ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ ਆਮ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਵੈਸੇ ਮੈਂ ਵਾਚਮੇਕਰ ਘੜੀ ਸਾਜ 11 ਪੇਸ਼ ਹੈ ਮੈਂ ਦੁਕਾਨ ਕਰਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ 35 ਸਾਲ ਉੱਥੇ ਹੋ ਗਏ 11 ਪੇਸ਼ ਫਿਰ ਕੁੱਤਿਆਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਨ ਦੀ ਕਲਾ ਇਹ ਤਾਂ ਗੋਡ ਗਿਫਟ ਹੈ ਇਹ ਤਾਂ ਤੋਂ 20-25 ਸਾਲਾਂ ਇੱਕ ਸਾਡੇ ਘਰ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਬੱਚਾ ਸੀ ਫੀਮੇਲ ਸੀ ਉਹ
वह आ गई सर्दी दिन सी ते वह साढ़े बाहर रोंदी सी बच्चा छोटी रोंदा सी पहले तो मैं भी इग्नोर किया पर अंदरों जड़ी जमीर जा गई नहीं तो उन्होंने मैं अंदर ले आया गर्म करके रात दुध पिलाया तो सड़क रह गई वो हौली हौली माँ बन गई वो अठ बच्चे तो उस तो बाद फिर शुरू है इस संस्था ने कभी जुड़ते हो इस संस्था तो साड़ी कट्ठे सांझे नहीं सी मैं तो असल च संस्था का जोड़ा जन्म होया लॉकडाउन अपने लॉकडाउन तो करोना तो करोना दरम्यान एक अपने फोन आता मैनू मैडम मीनाक्षी का बई तुसी आओगे जरा मैं की गल जी कहिंदे एक डॉगी है उस डॉगी गड्डी थले वड़िया सी ते मैं जद उत्थे देखिया तां ओ मतलब लास्ट सी ओ खैर चलो उहनू जो कढे बाहर तो उहदे नाल मैडम गुरजीत जिन्हां दा ए प्लॉट हैगा असल च उहनां दी कॉल सी ओ उन्होंने इन्हों नू कॉल की इन्हों नू जानदे सी पहलों ओ तो फिर उस संपर्क च आ गए अपने वो फिर गलबात होई जां उन्हें एक गल पुछी जो तुम्हें मीनाक्षी ने दसिया होनी बी मेरी लाइक सेवा दसो वो फिर दसी भी सेवा तो आया जो कर सकते हो वो कहती फिर ले लो ठीक है मतलब इदा दी लेडीज़ है मेरे हिसाब नाल भी बहुत घट चांस होते इदा दे बंदे बहुत घट आ दुनिया से बहुत घट उन्हें मतलब ना ही नहीं की भी तुसी प्लाट मेरा हैगा तुसी कर लो तो महीने के पास उत्थे शिफ्ट हो गए उस तो बाद ज्यादा चलता मैं मीनाक्षी मैडम तो वे मैडम गुरजीत मैडम इन तिना ने ज्यादा तो मैं कहूँगा भी गुरजीत मैडम के हाथ है क्योंकि ये साड़ा जोड़ा इन्ना बड़ा जो दिल है ना आप तो सेवा कर सकते हैं पर सेवा कम करने वास्ते कोई प्लेटफॉर्म भी चाहिए ना वो साढ़े को नहीं सी तो फिर मीनाक्षी के थ्रू उन्होंने मिले उन्होंने हाँ की मतलब ये जरा बहुत बड़ा सपना साड़ा सी एक शैल्टर ही है समझो हूँ जिदा गल दसी मीनाक्षी जी ने भी कित हूँ इतों अं शिफ्ट करना है होर आइडिया 15 दिन साढ़े को है तो नैक्सट कितने भी आप जावे वह भी कितने कितने हो ही जाएगा जे सा मैडम है गुरजीत वह भी लगे हुए हैं हो जो साढ़े संपर्क है साढ़े जोड़े लिंक है वह आपस लगे हुए आप सारे तो कितने कितने साढ़े आने वाले 10-15 दिन कितने कितने साढ़े जरा जो NGO है रब दे जीव उत्थे शिफ्ट होएगा फिर हो सकता उत्थे जाके तो भी तो कम चले पर साड़ा सपना तो यही सी ना भाई इन्हां दे वास्ते कोई वधिया जगह मिल जाए वो साढ़े कोल हैगी है सो उम्मीद है भी आने वाला टाइम भी साड़ा वधिया होएगा तो बाकी उहदे हत्थ च है किवें लगता है इन्हां जानवरों नाल समां बिता के बहुत वधिया ये तो एक साढ़े वास्ते एक जिन्हों कहें भी रब की एक बहुत बड़ी देन है जिहड़ी कि आम आप इंसान नहीं समझते क्योंकि इंसानों वास्ते बहुत कुछ बन चुकिया तो इंसानों वास्ते कोई बीमारी जी जी उम्मीद है भी आएगी नहीं आई कोई पता नहीं वास्ते भी जो डॉक्टर हैं या कोई जी भी रिसर्चर जोड़े है रिसर्च करके उन्होंने बीमारियों वास्ते कोई ना कोई लस कढ़ रहे हैं पर डॉग्स वास्ते या गावों वास्ते या किसी भी जीव जंतु वास्ते किसी किस्म की मेरे हिसाब नाल साढ़े इंडिया दे विच किसी किस्म की कोई भी रिसर्च नहीं हो रही तो वो जड़ी इन्हां दी बहुत बड़िया गंदिया बीमारियां टिक फीवर हो गया पारवो हो गई डिस्टेंपर हो गई या होर भी जड़ी सानू बीइंग ह्यूमन जड़ी साड़िया सानू बीमारियां ना जी ऑलमोस्ट इन्हां दी उही बीमारियां इन्हां वास्ते इंसान कुछ नहीं कर रहा जड़ी कि बहुत अफसोस की गल है क्योंकि जे इंसानू जीण दा हक है तो इन्हों भी जीण का हक है इंसान ही इदा एक धर्माता बने बनया ना अपने आप चा भी मैं ही इतने रव बाकी इतने कोई ना रहे आप देखते हैं घर के बहर कई ने तो बॉल रखे होंगे मैं भी रखे शायद तुम रखे हो रखे हो मीनाक्षी ने भी रखे हुए हैं बॉल तोड़ जाते हैं असं बहुत जगह घर बनाए हैं बहुत जगह बनाए हैं तो असी घर बना के आते सवेरे लोग जी उल वाले पड़ोसी घर तोड़ के चले जाते इन वास्ते बॉल रखते हैं वो तोड़ के चले जाते जे कहते क्यों क्यों दी लड़ाई है इस करके जब तक सरकार कोई ठोस उपराले नहीं करती ना जी और
कानून तो बहुत वधिया देखा जाए तो तुम एनिमल वेलफेयर के कानून बढ़ पढ़ के देखो ना, बहुत बाकमाल कानून बनाए हुए इन्होंने, पर इंप्लीमेंटेशन नहीं है। जज की करता है, कैद की नहीं होनी है, बस अपनी थोड़ी थाने जाके वो सतकुंजा है, सतकुंजा टाइप ही है, थाने जाके थोड़ी वो जड़ा भी क्रूल्टी कर रहे इंसान से ये डॉग से थाने जाके वो जमानत हो जाती है। तो जे जज जुर्माना भी करता कि ना, जज 50 रुपये जुर्माना करता। जब तक घट तो घट भी 6 महीने कैद नहीं होंगी ना जी, इन्हों कोई डंडा भी मारे ना इन्होंने, तो मेरे हिसाब से 6 महीने कैद चाहिए, तो 50,000 रुपये जुर्माना होना चाहिए, तो उस बंदे का बाइकआउट होना चाहिए समाज वालों, सोशल बाइकआउट होना चाहिए, ताकि उस तरह की हरकत कोई दोबारे ना कर सके। पर हो रहे हैं क्यों? क्योंकि ये पुरुष प्रधान मुल्क है साड़ा, इस करके इन्हां वास्ते मतलब सरकार नूं तुहाडे चैनल राही आपां इह बेनती कर सकते हैं। बाकी सरकार ने करना नहीं करना ये तो सरकार की मंशा, क्योंकि जब तक अफसरां दी जिहड़ी अफसरां दी जत इंसानियत नहीं जागदी ने, अफसर और लीडर ये दो चीज़ां जिहड़ियां दो जिहड़ियां अथॉरिटियां इस समाज नूं बचाउण वास्ते वधिया तरीके नाल अगे वधाउण वास्ते कम कर सकदियां। जब तक इन्हों के दिल च रहम नहीं आएगा सरकार दे और अफसर दे, और एक जिहड़े बहुत जा वड्डे तनाड़ है, जब तक ये दो तीन जिहड़ियां अथॉरिटियां एक तना अमीर होने भी अथॉरिटियां एक, जबकि दो तीन अथॉरिटियां मिलकर इस बारे नहीं सोचदियां जी, जब तक आप लोग जिहड़े हैंड टू माउथ हैं आप कर सकते हैं। आप जिदा फिजिकल मैं कर रहे, मीनाक्षी जी कर रहे हैं, होर कोई साढ़े भैन भरा होर करते हैं, तुम करते हो, कोई होर करते हैं, आप तो एक छोटे लैवल से है ना जी, इसको जब तक वड्डे लैवल से नहीं ना आप शुरू करांगे सरकार के तौर पर या जिहड़े अमीर घराने हैं वो जा अफसर जी ऑफिसर, ये तिने जिहड़े मिलकर जब तक इसनू मतलब इंप्लीमेंट नहीं देंगे ना जिस चीज़ को, जब तक कोई बहुत ज़्यादा समस्याएं हैं जिहड़ी सोसाइटीज़। तुसी मोहाली दे शहर नूं देख लो, एक कंक्रीट का जंगल बन गया है। अपना मोहाली गल करिए आपां, जब तो एयरपोर्ट बनया है तो मतलब बहुत लंबे एरिए तक मोहाली जगह बस गया है। सो जिन्नी की सोसाइटीज़ बनी है, चाहे वो जीरकपुर हो, डेराबसी हो या मोहाली हो, जिन्नी सोसाइटीज़ बनी हैगी उन्होंने ऑलरेडी एनिमल सीगा उत्थे, चाहे वो ए है या कोई भी एनिमल सीगा उत्थे सीगा, आ कंक्रीट का जंगल असी बनाया है, असी इन्हां दे घर जाके बैठे हैं गे, है ना। सो ये लोगों के हर सोसाइटी से मैनू फोन आते हैं, हर सोसाइटी का एक कलेश है भी इत्थे डॉग्स नहीं रहने चाहिए, कित्थे जाण, कित्थे जावे आ बेचारा बेजुबान जो कि एक डोमेस्टिक एनीमल है, जंगलों से तो नहीं रह सकता ये, ये तो साढ़े घर के नाल है ना, वो पुराने जमाने से साढ़े घर की बेबे साढ़े सब तो पहले एक गा गऊ की रोटी तो एक रात कुत्ते की रोटी निकलती सी, सर के घर के बाहर एक रोटी पई होंगी सी, अज रोटियां बनती एक गर्म एक खाली, तो वो बाद पूछा जाता भी रोटी बनाई है तो होर खानी कि नहीं खानी, बंद कर दिया जाता चुल्हा। सो रोटी नहीं पाओगे तुम इन्हों, भुखे ने भांडे पानी दे नहीं रखोगे, प्यास सबनों लगती है, सानू अद्धा घंटा पानी इन्ना ज्यादा प्यास लगी हो ना मिले, असं खाण पै जाते, भुख लगी असं दूजे दिन बंदे टुट के पै जाते हैं, क्यों? क्योंकि सानू भुख प्यास सानू बर्दाश्त नहीं होंदी, आ बेचारा बेजुबान कह के नहीं मंग सकता, कह के डॉक्टर कोल नहीं जा सकता, कह के अपने कोई इहनू नहीं पता मैं जंगल पानी कित्थे करना है, ये जिवें विचर रहा सीगा उदां विचर रहा है। आपां इहदे लई कोई शिक्षा नहीं दित्ती, कोई ट्रेनिंग स्कूल नहीं खोले, आपां कुछ नहीं किया इन्हां दे लई, फिर तुसीं इहनू चक के डांग मार के अपने घरों तों बाहर चुक रहे हो, अपनी सोसाइटियां तों बाहर कढ रहे हो, दे उहदे एवज च जे कोई एक डॉग थानू उल्टा पलट के जवाब दे दिंदा है, थानू वढ लैंदा है, तो उस टाइम फिर समाज वो सारा अखबार सारा मीडिया डिजिटल मीडिया सोशल मीडिया सब कुछ इकट्ठा हो जाता है जी, कुत्तिया का आतंक फलाना का आतंक, वो तुसीं नहीं आतंक करते, तुसीं नहीं अपने गैंग्स बनाते, तुसीं नहीं लोगों को मारते, कर रहे हो ना तुसीं भी तो सब कुछ कर रहे हो, थानू एक टाइम थोड़े घर दे ही रोटी ना देन, तुसीं तुहानू टुट के पै जांदे हो, आ तो बेचारा बेजुबान है, खर कद तो भुखा हैगा, कद तो उन्होंने क्या पता उन्हें 108 बुखार हो किन्ना कि तड़फ रहा हो, तो दसन की कोशिश कर रहा हो भाई मैं ठीक करा दे। बच्चों आप शिक्षा नहीं देंगे भी बच्चे आप इन्हों की सेवा करनी होंगी है, सवेरे ही माँ प्यो अपना कह के लैके जाते, कुत्ता है वहां से दूर होकर जाए, उन्होंने पहले ही सिक्ख्या दी जाती है मार रहे हो, है ना, मारना है तुम उन्होंने उस डांग लैके थलो, बुजुर्ग साढ़े डांग लैके निकलते हैं, सो आप क्या शिक्षा दे रहे हैं, ना साडे स्कूलों से शिक्षा दे जा रही है, ना पेरेंट्स उन्हें शिक्षा दे रहे हैं भी हाँ बच्चे असी ये बेजुबान है, असीनू मारना नहीं है, इन्हें पालना है। जो वो ही जानवर नू टीज़ करता है बच्चा साइकिलों पर जाते हुए उन्होंने टीज़ कर देंगे ने, उ जो टीज़ कर लै
दो चार डॉग जो डरते होने वो तो चुप करके बह जाते हैं। एक तो कोई होगा मेरे वर्गा डाडा नहीं डरता होना, उन्होंने टुट के बह जाता है, फिर जो कुत्ता वढ़ता है फिर वो साढ़े वर्गियों पर प्रेसर पाया जाता है, सरकार पर प्रेसर पाया जाता है, फिर मीडिया खड़ी हो जाती है, फिर सब कुछ आ जाता है। पर क्या वो मीडिया में ही पूछा जाए, क्या कदे तुसी इन्हां दे लिए आवाज़ उठाई है? कभी नहीं उठाई। सरकार ने लॉ बनाए हुए हैं, लॉ बने हुए हैं, पर उन्हें इंप्लीमेंट नहीं होता। मैं घट्टो घट 8 to 10 FIR करा चुकी हाँ। एक FIR अज मैं लगता शायद करीब 2.5 साल हो गए हैं। बलोंगी च एक इतने कपड़े की दुकान चलाते थे जी, उन्होंने डांग लैके सिर पाड़ता, मतलब सिर पर इन्नी चोट मारी थी कि तीजे दिन चौथे दिन साढ़े को एडमिट रहा, वो डैथ हो गई, अदा पोस्टमार्टम कराया, सब कुछ हो गया, FIR हो गई है। आज तक वह चार्जशीट जी कि 90 डेज के अंदर चार्जशीट सबमिट करनी होंगी है, अज 2.5 साल तक वो चार्जशीट भी नहीं दी गई है। नया गाँव च सुते हुए डॉग न बुरी तरीके पत्थरों तो इन्ना बुरी तरीके से मारिया, वीडियो वायरल हुई, मैं FIR कराई, आज तक वह चलान पेश नहीं किया गया। सो FIR होंगी है पर कि ठंडे बस्ते से चुप करके बह जाती है। एक मैं हाँ चलो इनिशिएटिव लै रही हूँ, बार बार मैं कदम SP मिलती हाँ, DSP मिलते हैं भी ये केसों आप अगे बधाइए करिए, पर लोग जोड़े हर बंदा नहीं इन्ने भज पाता, कहता मैं कराती FIR नहीं करा, उन्हें ठंडे बस्ते पै गई दबगी फाइल, चलो थानू भी पता साडा सिस्टम की है, मैं कोई वर्ड्स नहीं इदा के कहने चाहते, वो मामला दबा दिता जाता है। ये नहीं कि कानून नहीं है, कानून है, जुर्माना 50 रुपये का है, पर 50 रुपये के नाल 5 साल का जुर्म 5 साल की कैद भी है। जिमें मैनू 1500 रुपये जुर्माना तो 6 महीने की कैद की गई क्योंकि मेरे लोगों के हिसाब न कि मेरे डॉग ने बाइट कर लिया सीगा, तो यही सज़ा इन्हों भी दी जा सकती है जेडे डॉग्स मारते हैं। सज़ा 5 साल की है, 50 रुपये भावें जुर्माना पर 5 साल जाए तो 5 दिन भी डिजल जेल से रह के दिखूगा वो जिमें लक्ष्मण जी ने दस्या वह सोशल बाइकआउट किया जाए। रूहां कंब जाती है सर जिदा के वीडियोज़ आप देखते हैं, कुत्ते चक चक के थले सुटिया जा रहा, मारिया जा रहा, डांगों तो पिटी जा रहे, बन के गड्डी के पिछे घसीटिया जा रहा, रूहां कंब जाती है। इदा के लोगों तो उसी टाइम मतलब एक इदा सबक देना चाहिए कि जिंदगी तो वो रूह कल्ला वो फिर जिसकी मैंटेलिटी इन्नी क घटिया है कि एक बेजुबान इन्ना क मार सकता है, तो वह वो बंदा सोशली कितना के मतलब आप डेंजर होना वो तो समाज रहने लायक नहीं है। वो अज इन्हों के लिए कर रहा है, वो किसी बुजुर्ग लिए, किसी औरत लिए, किसी इंसान नहीं जो वो तो कमजोर होगा वो ते फिर गुस्सा किसी ने किसी चीज़ का गुस्सा वो उतार सकता है, मतलब वो माइंड बेसिकली क्रिमिनल है। सो चाहे सरकार मान लिया या पुलिस वाले ने आप गल करिए, कुत्ते कुत्ता ही चल कुत्ता ही है मैडम की कुत्ता सर ने मेरा मजाक उड़ाया जाता कि कुत्ते दे मगर लगी हुई है, ठीक है कुत्ते दे लई तुसी ना करो, पर उस एह जी मानसिक अपराधिक मानसिकता दे बंदे नूं घट्टो घट तुसी उन्हें सजा दवाओ क्या कि ताकि वह समाज लिए एक डर जिहड़ा पैदा करूगा जिंदगी च वो ना करे। सो बहुत ज़्यादा काम इस सबजैक्ट ते करन दी लोड़ हैगी जी, जद तक साडी पुलिसिंग साडा साथ नहीं दूगी ये चीज़ ये बेचारां दी सफरिंग घट नहीं होगी। ਕਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਪੰਛੀਆਂ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਆਲਣੇ, ਅਸਲ ਜਗ੍ਹਾ ਬਣਾਉਣੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹਨੇ ਆਲਣਾ ਆਪ ਹੀ ਬਣਾ ਲੈਣਾ ਹੁੰਦਾ ਗਾ, ਕੁਛ ਟੰਗ ਦੇਣਾ ਹੁੰਦਾ ਗਾ, ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਰੋਟੀ ਰੱਖ ਦੇਣੀ, ਪਾਣੀ ਰੱਖ ਦੇਣਾ, ਹੋਰ ਕਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਅੱਜ? ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਤਾਂ ਜੀ ਜਦ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇਖੋ ਜੀ ਇੱਕ ਗਲੀ 'ਚ ਕਿਤਨੇ 5 to 7 ਡੋਗਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਸਰਕਾਰਾਂ ਇਹ ਯੂਨਿਟ ਚਲਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਟਰਲਾਈਜੇਸ਼ਨ, ਸਟਰਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੈਗਾ ਬਰਥ ਕੰਟਰੋਲ ਲਈ। ਸੋ ਹਰ ਉਸ ਗਲੀ 'ਚ ਮੰਨ ਲਿਆ 20 ਕੁ ਘਰ ਹੈਗੇ ਹੈ, ਤੋ 8-10 ਜੇ ਡੋਗਸ ਉੱਥੇ ਗਲੀ 'ਚ ਹੈਗੇ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਘਰ ਦੀ ਰਾਖੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਗਲੀ 'ਚ ਕੋਈ ਉਪਰਾ ਪਰਾਇਆ ਬੰਦਾ ਵੜ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਇੱਕ ਤਾਂ ਕੋਈ ਜੇ ਫੀਮੇਲ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਾਂ ਮੇਲ ਡੋਗ ਹੈ ਕਿਸੇ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਭੱਜਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੱਢਦਾ, ਉਹਦੀ ਓਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਵਾ ਦਿਉ, ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਦਿਉ, ਸਰਕਾਰ 'ਤੇ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਪਾਓ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਯੂਨਿਟਸ ਖੋਲ੍ਹੀ ਜਾਣ, ਨਹੀਂ ਵੀ ਉਹ ਤਾਂ ਮਾੜੇ ਮੋਟੇ ਆਪਣੇ ਪੈਸੇ ਇਕੱਠੇ ਕਰਕੇ ਕਿਸੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਡਾਕਟਰ ਤੋਂ ਓਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀ। ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਖਾਣੇ ਦੇ ਦਾਣੇ ਰੱਖੋ, ਰੋਟੀ ਪਾਓ, ਦੁੱਧ ਪਾਓ, ਪਾਣੀ ਪਾਓ, ਜੋ ਵੀ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਨਾ, ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਭੁੱਖੇ ਨਾ ਹੋਣ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੱਢਣ ਨਾ। ਇੱਕ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਕ ਸੋਸ਼ਲ ਰਿਸਪੋਂਸੀਬਿਲਟੀ ਐਨੀਮਲਸ ਲਈ, ਡੋਗਸ ਲਈ, ਬਿੱਲੀਆਂ ਲਈ। ਹੁਣ ਗਰਮੀਆਂ ਆ ਗਈਆਂ ਜੀ, ਕਿਤਨਾ ਪਿਆਸ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਬਹੁਤ ਰੱਖਦੇ ਸੀਗੇ ਪਹਿਲਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਧਿਆਨ ਅਸੀਂ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਮਾਵਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਸਾਰੀ ਮਤਲਬ ਕਹਿੰਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਵੀ ਉੱਥੇ ਭਾਂਡਾ ਜਾ, ਜਦ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਗਰਮੀ 'ਚ ਅਸੀਂ ਚਿੱਕਦੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਸੀ, ਸਾਨੂੰ ਗਰਮੀ 'ਚ ਵੀ ਪਾਣੀ ਪਿਆਉਣ ਭੇਜਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਵੀ ਉੱਥੇ ਪਾ ਕੇ ਆ, ਪਾਣੀ ਮੁੱਕ ਗਿਆ ਹੋਣਾ। ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਟਾਵਾਂ ਟਾਵਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖੇਗਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੋਲ ਬਈ ਕਿਤੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਬਰਡਸ ਲਈ ਜਾਂ ਕੁਛ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਕੁਛ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ। ਹਰ ਬੰਦਾ ਸਿਰਫ ਆਪਣਾ ਕਮਾ ਲਾ, ਆਪਣਾ ਖਾ ਲਾ, ਆਪਣਾ ਕਰ ਲਾ, ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਕਿਆ ਪਤਾ, ਸਾਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਮਤਲਬ, ਕਰ ਲੈਣਗੇ ਜਿਹਨੇ ਕਰਨਾ ਹੋਇਆ, ਹੈ ਨਾ। ਸੋ ਜਦ ਤੱਕ ਇਹ
अपनी जिम्मेवारी ना सोच गएंगे ना तो कुछ नहीं हो सकता जी। ये सानू हर बंदे ने एक रिस्पोंसिबिलिटी लेनी पैनी है भी आप बेजुबान है या पंछी है जो भी है सानू ओदे लई कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ छोटा ही करिए जी। कोई डॉग नू अंदर असीं नहीं पाल सकते ना पालो तो असीं गली च पाल लो बस एक रोटी नू तड़के दे दिया करो दूजा शाम दी दुख दुआ दे दूगा जी जी। सो एक छोटी छोटी रिस्पोंसिबिलिटी नाल समाज बहुत बहुत बढ़िया तरीके नाल सुधर सकदा इहनां दी जून सुधर सकदी है जी जी। सरलेख हमेशा कोशिश करता है कि जिन्हां दी कोई गल नहीं करना चाहुंदा सरलेख उहदी गल करता है। तुसीं सुनिया सरदार लक्ष्मण सिंह जी नू मैडम मीनाक्षी जी नू रब दी जीव इस संस्था दे ऑर्गेनाइजर ने। असी बहुत घट बेनती करते होंगे कि शेयर करो कमेंट करो पर अज बेनती करते हैं कि इस वीडियो नू देशां विदेशां साढ़े मंत्रियां संतरियां MLAs मुख्यमंत्री तक प्रशासन तक तुहाडे नाल जो भी लोग जुड़े हुए ने अधिकारी जुड़े हुए ने उन्हां तक जरूर भेजो। असी स्क्रीन दे उत्ते इन्हां दा संपर्क नंबर इस संस्था का तो इस संस्था का खाता नंबर दे रहे हैं। अपील करते हैं कि तुसी आके देखो तुहानू लगेगा कि यार मनुख मनुख लई तां करदा ही हुंदा है पर असी कुदरत लई की कर रहे हैं इत्थे आके पता लगता है। जिन्ना बेजवान पंछियां जिन्ना बेजवान जानवरों लई कोई कुछ नहीं कर रहा यह रब दे रूप मैडम जी लक्ष्मण सिंह जी ते इन्हां समुची टीम समुची दूसरे टीम बेशक पेड वर्कर ने पर पेड वर्कर नूं होर बहुत सारे काम मिल जाते हैं अजिहा रिस्की काम कोई नहीं करता हुंदा पर ओह इन्हां जानवरों के जिथे तुहानूं आम बंदे नूं आके डर लगता गा भी कितें बढ़ना लैण पर नहीं असीं इन्हां विचाले तुरे फिरे हाँ महसूस हुंदा भी यार रब तां इत्थे वसदा है। अब मनुख नूं अपनियां घटियां हरकतां तों बाज आउणा पऊगा कुदरत नूं प्यार करना पऊगा इन्हां पशु पंछियां जानवरां ते डांग सुट्टी मारन तों पहलां सोचना पऊगा कि मैं कर की रहा। सो इस वीडियो नूं वध तों वध लोकां तक पहुँचायो बने रहो सरलेख दे नाल।